हेलो एवरीवन, तो वापस से आपका स्वागत है मेरे कामचोर वाले चैनल पे। तो मैं आपके लिए वीडियो बनाने वाला था रिव्यू की, लेकिन यार कुछ ऐसा हुआ जिससे मैं वीडियो बनाना नहीं सकता। मैं अपने दोस्त के घर आया था कुछ काम से, लेकिन जब मैं वापस निकलने लगा तो बारिश हो रही है यार, तो मैं नहीं जा सकता अभी। और ये टाइम शाम का है, तो इसलिए मुझे थोड़ी दिक्कत हो रही है आज वीडियो बनाने में। लेकिन मैं एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगा जिसमें आपको रिव्यू दे पाऊँगा कि क्या करना है और क्या नहीं करना, और डिओ ऐप से सामान मंगाना है कि नहीं मंगाना। उसके लिए आप मुझे सब्सक्राइब जरूर कर लो, और जो कल पे आया करा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद यार। और यहाँ एक मंदिर भी है तो उसके भी दर्शन कर लो। जय भोलेनाथ। सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस।